બનાસકાંઠા જિલ્લા કલેક્ટર મિહિર પટેલ માર્ગદર્શન હેઠળ ભારત પાકિસ્તાન સરહદ નજીક આવેલ નડાબેટ ખાતે સિવિલ ડિફેન્સ મોક ડ્રીલ યોજાઈ હતી મદદનીશ પોલીસ અધિક્ષક સુબોધ માનકર દ્વારા આપત્તિ સમયે શું શું તકેદારી રાખવી તે અંગે ઉપસ્થિતોને ને માર્ગદર્શિત કરાયા હતા આ ડ્રીલ તાત્કાલિક પ્રતિસાદ આપતા વિભાગો જેમ કે પોલીસ આરોગ્ય ફાયર બ્રિગેડ એકસો આઠ એમ્બ્યુલન્સ સ્થાનિક તંત્ર અને સ્વૈચ્છિક સંસ્થાઓ સહભાગી બનીને

प्रवासियों स्थानिकों उपस्थित रहा था आ, अभी जो परिस्थिति बनी है भारत और पाकिस्तान के बीच में इसमें जिला वहीवट तंत्र पुलिस तंत्र हेल्थ विभाग फायर विभाग इन सब के संकलन से ऑपरेशन अभ्यास मॉक ड्रिल का आयोजन यहाँ पे नड़ाबेट परेड ग्राउंड पे जहाँ पे एक टूरिज्म का बड़ा हब है यहाँ पे इसका आयोजन किया गया था क्योंकि ये बॉर्डर के पास में पड़ता है इसलिए भी इस जगह का चयन किया गया था इसमें इस तरह का आयोजन किया गया था कि अगर एकदम से कोई अगर अटैक होता है एयर स्ट्राइक होती है तो इसमें क्या क्या कार्रवाई लोगों के द्वारा प्रशासन के द्वारा फायर आ, के द्वारा और बाकी बीएसएफ के द्वारा क्या क्या कार्रवाई की जाएगी इन सब का एक एक्सरसाइज और एक अभ्यास रूपये कार्रवाई की गई थी इसमें हमने लोगों को ब्रीफ किया कि उनकी क्या जवाबदारी है क्या नैतिक जवाबदारियाँ है और साथ साथ में इसका भी आकलन किया गया कि हमसे जो गलतियाँ हुई है वो एक्चुअल में इस गलतियाँ का ना हो और साथ ही साथ लोगों को इस ये चीज़ भी अपील की गई कि आज पौने आठ से सवा आठ के बीच में संपूर्ण ब्लैकआउट का आयोजन किया गया है जिसमें लोगों की तरफ से हम पूर्ण पूर्ण सहकार की अपेक्षा रखते हैं